Hello friends, welcome to your own channel, The Literature Lane. आज हम एक मैजिकल ग्रीन फॉरेस्ट की सैर पर निकलने वाले हैं, जहां दो कैरेक्टर्स हमें एक वैल्यूएबल लेसन सिखाने वाले हैं। ये सिर्फ एक मजेदार पोएम नहीं है, बल्कि एक बुद्धिमान कहानी है जो आपको हंसाएगी, सोचने पर मजबूर कर देगी और जिंदगी का एक बहुत जरूरी सबक देगी। जस्ट इमेजिन एक घना जंगल, नरम सुनहरी धूप लंबे लंबे पेड़ों की हरी पत्तियों से छन छन कर आ रही है। ऊंची मजबूत ट्री ब्रांच पर मिस्टर रेवन बैठा है। उसके काले पंख इतने चमकदार हैं कि जैसे सुबह की पहली किरणों में नहाए हुए जवाहरात चमक रहे हों। उसने अपनी बड़ी चोंच में एक स्वादिष्ट टुकड़ा पकड़ा है, शायद नरम चीज का टुकड़ा या मीठा मीठा फल है। ये इतना ललचाने वाला कि कोई भी उसे देखकर दूर से दौड़कर आ जाए। नीचे रेनार्ड द फॉक्स खड़ा है। उसकी चमकती आंखें ऊपर की तरफ देख रही हैं और होठों पर एक चालाक सी मुस्कान खेल रही है। वो उड़ तो नहीं सकता, इसलिए ताकत की बजाय अपने तेज दिमाग और मीठी मीठी बातों का इस्तेमाल करता है। Mr. Raven was perched upon a limb, and Reynard the fox looked up at him. For the raven held in his great big beak a morsel the fox would go far to seek. कौवा मिस्टर रेवन पेड़ की डाल पर बैठा था। लोमड़ी रेनार्ड नीचे से उसे ध्यान से देख रही थी, क्योंकि कौए के बड़ी चोंच में खाने का टुकड़ा था। वो ऐसा खाना था जिसे पाने के लिए लोमड़ी कुछ भी करने के लिए तैयार थी। फ्रेंड्स, लोमड़ी जानती है कि सीधे लड़ने से कुछ नहीं होगा, इसलिए वो दिमाग लगाएगी। अब सुनो लोमड़ी की प्रशंसा भरी मीठी आवाज, कितनी प्यारी और चिकनी बातें। Said the fox in admiring tones, My word, Sir Raven, you are a handsome bird. Such feathers, if you would only sing, the birds of these woods would call you king. वाह, लोमड़ी कह रही है, आप तो बहुत सुंदर पक्षी हैं, आपके पंख कमाल के हैं। अगर आप गाना भी गाएं, तो जंगल के सारे पक्षी आपको राजा बना देंगे। फ्रेंड्स, ये बातें सच नहीं है। लोमड़ी सिर्फ चापलूसी कर रही है। उसके मन में बस एक ही चाहत है, वो रेवन का वो स्वादिष्ट टुकड़ा चाहती है। The raven, who did not see the joke, forgot that his voice was just a croak. He opened his beak in his foolish pride, and down fell the morsel the fox had eyed. रेवन का सीना गर्व से फूल गया। यहाँ जोक का मतलब है चाल, मजाक में छुपा धोखा। रेवन ये समझ ही नहीं पाया कि लोमड़ी उससे चालाकी कर रही थी। उसका मन मीठी तारीफ सुनकर खुशी और घमंड से भर गया। वो इतना खुश हो गया कि भूल गया कि उसकी आवाज तो बस हार्श काव काव ही है। उसने घमंड से भरकर चोंच खोली और लो, वो टेस्टी टुकड़ा जिस पर लोमड़ी की नजर थी, सीधा नीचे गिर गया। फ्रेंड्स, देखा, प्राइड ने रेवन को कितना अंधा कर दिया। वो बस तारीफ के जाल में फंस गया। अब लोमड़ी जोर से हंसती है और असली सबक सिखाती है। And now you know, ignore sweet words that make you glow. Pride, my friend, is rather unwise. I'm sure this teaching is quite a surprise. अब तुम्हें पता चल गया ना, जो मीठी मीठी बातें तुम्हें ग्लो दे, उन्हें मत सुनो। यहाँ ग्लो का मतलब है घमंड से भर जाना, क्योंकि घमंड करना दोस्त बहुत बेवकूफी है। फ्रेंड्स, रेवन ने अपना खाना सिर्फ इसलिए खो दिया क्योंकि उसका घमंड जाग गया। चापलूसी सुनकर वो इतना फूल गया कि अपनी असलियत भूल गया। घमंड हमें अंधा कर देता है। हमें लगता है हम सबसे बढ़िया हैं, लेकिन असल में हम बड़ी गलती कर बैठते हैं। हमेशा होशियार रहो। कोई बहुत ज्यादा तारीफ करे तो थोड़ा रुको और सोचो, क्या वो सच बोल रहा है या कुछ चाहता है। ये सबक आज की जिंदगी में भी कितना काम का है। अगर हम घमंडी हो गए तो हम सच्चाई नहीं देख पाएंगे और दूसरों के जाल में फंस जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज की कविता से हम क्या सीखते हैं? घमंड मत करो, चापलूसी पर मत बहको, अलर्ट बनो और सच्चाई को पहचानो। पोएम अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। कमेंट्स में बताना, क्या कभी किसी ने तुम्हारी झूठी तारीफ की है? पढ़ते रहो और आगे बढ़ते रहो।